मैं गुजारिश कर रहा हूं आसिफ अंसारी साहब से कि वो आए और गजल के दौर का आगाज करें। गजल का मतलब समाप्त फरमाएं। शाम होते ही वो याद आने लगे, शाम होते ही वो याद आने लगे, शाम होते ही वो याद आने लगे, गम के सागर में हम डूब जाने लगे, गम के सागर में हम डूब जाने लगे। और मुझसे बेहतर उन्हें जब कोई मिल गया, मुझसे बेहतर उन्हें जब कोई मिल गया, मुझसे नजरें वो अपनी चुराने लगे। वाह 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 वाह। मुझसे नजरें वो अपनी चुराने लगे। और रूप तेरा है एक आबशारे हयात, रूप तेरा है एक आबशारे हयात, दिल ये करता है इसमें नहाने लगे। और जैसा कि हमारे नाजिम साहब ने बताया कि मुख्तसर सा पढ़े, तो मैं शॉर्ट कर नहीं, मैंने ये लफ्ज नहीं इस्तेमाल किया, आप समझ गए, ये आपकी अक्लमंदी। एक गम ने मुझे आके घेरा है जब, एक गम ने मुझे आके घेरा है जब, और भी गम मुझे आजमाने लगे, और भी गम मुझे आजमाने लगे। और बहुत ही प्यारा सा शेर। सोते सोते हंसी आ गई दफवतन, सोते सोते हंसी आ गई दफवतन, ख्वाब में आके वो गुदगुदाने लगे, ख्वाब में आके वो गुदगुदाने लगे। और मक्ता भी समाप्त करवा लें जी। शेर कहने लगा मैं भी आसिफ मियाँ, शेर कहने लगा मैं भी आसिफ मियाँ, शेर कहने लगा मैं भी आसिफ मियाँ, ठीक दिल पर मेरे उनके ताने लगे। वाह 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 वाह। शाम होते ही वो याद आने। अस्सलाम वालेकुम। हजरात, आइए इसके बाद